बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं होम्स इनोवेटिव्स। दोस्तों, आज आपको अपने ब्रीडर कबूतरों के सेटअप के बारे में दिखाना चाह रहे हैं, जो कि माशाल्लाह से जो केजेस का साइज़ आप देखें, ब्रीडिंग केजेस का साइज़ जो है वो 1.5 बाई 1.5 बाई 3 के केजेस लगाए हुए हैं। उसके अंदर हमने मिट्टी की कनालियाँ बर्तन रखे हुए हैं। उसके साथ हमने दाना पानी के जो बर्तन है वो बाहर वाली साइड से लगाए हुए हैं, जिससे परिंदों को खूब अंदर जगह मिलती है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इन बर्तनों का फ़ायदा ये है कि इसमें पानी साफ़ रहता है, दाना गंदा नहीं होता, दाना कबूतर ज़ाया नहीं करते। जितना उन्होंने खाना होता है उतना ही दाना वो इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा आप देखें, इसमें माशाल्लाह डब वाले कबूतर, अली वाले कबूतर, फ़िरोज़पुरी कबूतर, उसके बाद स्लेटे कमगर कबूतर, जौंसिरे कबूतर, टेडी कबूतर और सलारे कबूतर, गोल्डन कबूतर और इस तरह से काफ़ी सारी नस्लें जो हैं वो हमारे पास मौजूद हैं। इसके बाद दोस्तों आप देखें जो हमारे जो कबूतर हैं माशाल्लाह से वो बड़े सेहतमंद हैं। इसकी वजह ये है कि हम हफ़्ते में अपने कबूतरों को बंद तो ज़रूर रखते हैं, लेकिन हफ़्ते में इनको मुतवातर इंशाल्लाह हम खोलते रहते हैं। इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें हम यूज़ करते हैं, साथ-साथ इंशाल्लाह हम बताते रहेंगे। हमारे साथ जुड़े रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि हमेशा नोटिफ़िकेशन आपको